सर प्रेग्नन्सीमध्ये जर कफ आणि कोल्ड असेल, सर्दी खोकला झालेला असेल, प्रेग्नन्सी असेल, तर आपल्याला अशी कोणती मेडिसिन घेता येतील जेणेकरून गर्भालाही त्याचा अपाय होणार नहीं और गर्भिणीला घेता असं? सोमल जो रहता है ना वो इससे अंदर जाता है, प्लास्टिका से अंदर जाता है। बाकी की पारक की जो चीजें है ना वो आयुर्वेदिक तरीके से अगर तैयार किए तो कुछ कुछ होता है। अनानस, मल्ल सिंदूर, सोमल कल्प, छोड़ के सब आप इस्तेमाल कर सकते हैं प्रेगनेंसी में। तो जुरग्न योग है, कफ केतु रस है, जोशाली चूर्ण है, सीचू गुड़ी जैसा तो है, इसका कॉम्बिनेशन ले लो सुबह शाम। सेफ्टी सिरम यानी महाराष्ट्र आणि काळे का अर्क जो है तो उसके साथ सूक्ष्म जीव का दंड करता है, दोपहर रात को दे दो। उसमें भी सीतोपदारी चूर्ण, लोकनाथ रस गले के लिए, शिरशुदारी होती पत्थरी चूर्ण डाल के वो अगर दे दिया जाए तो सर्दी जुकाम अच्छा हो जाता है ना 1-2 दिन में। एंटीबायोटिक भी लेना नहीं पड़ता। अनानस 3 महीने तक प्लास्टिक नहीं होता तब तक पूर्वी जैसा रहता है जब तो उसमें डिजॉल्व हो जाता है, गर्भ मर जाता है, क्रोमिक है ना अनानस। तो पूर्वी रहता है। हम सब कीड़े ही जंतु है, हम ज जातो ज यानी जन्म लेने वाला जो है वो जंतु है। सर लास्ट क्वेश्चन माझा खूप छान विचारले पडतात, मला खूप आवडलं। बोल। सर प्रेग्नन्सीमध्ये जर कफ आणि कोल्ड असेल, सर्दी खोकला झालेला असेल, प्रेग्नन्सी असेल, तर आपल्याला अशी कोणती मेडिसिन घेता येतील जेणेकरून गर्भालाही त्याचा अपाय होणार नाही आणि गर्भिणीला घेता असं? सोमल जो रहता है ना वो